ये तुम जो बारिशों को खूबसूरत बताते हो, क्या मकान कच्चा है तुम्हारा या फुटपाथ पे सो जाते हो? क्या टपकती बूंदों में डूबे हैं कभी सपने तुम्हारे? क्या कभी आंधियों में बिखरता जीवन बचाते हो? क्या गीली लकड़ियों से रोटियां बनाई हैं तुमने? क्या बच्चों की भूख देख लाचार टूट जाते हो? बर्फ के टुकड़ों के पत्थर मारती कुदरत, क्या पत्थरों की चोट को जरा भी समझ पाते हो? ये तुम जो बारिशों को खूबसूरत बताते हो, क्या मकान कच्चा है तुम्हारा या फुटपाथ पे सो जाते हो?